हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज यह वीडियो मतलब कॉमेडी वीडियो होने वाली नहीं है। आज यह होगी ब्लॉगिंग वीडियो। आज हम ये मेरा दोस्त गौतम और एक और मेरा पार्टनर है तुषार। तो हम तीनों आज जाने वाले हैं पारसनाथ के लिए। पारसनाथ हजारीबाग से करीब कितना किलोमीटर दूर है वो पता नहीं, लेकिन अभी हम लोग यहाँ से चलेंगे कोडरमा के लिए और कोडरमा के बाद ट्रेन बैठेंगे हम लोग पारसनाथ के लिए। तो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो में आपको मज़ा भी आएगा और हम लोग फुल टूर करेंगे पारसनाथ। तो फ्रेंड्स, हम लोग निकल गए हजारीबाग रेलवे स्टेशन की ओर। इंदरपुरी से हजारीबाग रेलवे स्टेशन मुश्किल से 4 किलोमीटर होगा। तो 4 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करने के लिए क्या टोटो वगैरह लेने जाते हैं। तीनों फ्रेंड हम लोग हैं, निकल गए हैं। बाकी मिलते हैं फिर हजारीबाग रेलवे स्टेशन के पास। आप लोग से बने रहिएगा वीडियो में। एक्चुअली यार, हम लोग को हजारीबाग रेलवे स्टेशन पर ही शाम हो गया था, तो उसके बाद से मेरा कैमरा भी काम करना बंद कर देते हैं बिकॉज लाइट कम थी और लाइट कम होने के कारण मेरा कैमरा रिकॉर्ड सही से नहीं कर पा रहा था। तो हमने पूरी जर्नी में कोई भी व्लॉग नहीं बनाया। हम लोग हजारीबाग रेलवे स्टेशन से एक ट्रेन लिए और ट्रेन से सीधा चले गए कोडरमा, और कोडरमा के बाद हम लोग ट्रेन पकड़ करके आ गए सीधा पारसनाथ। पारसनाथ रेलवे स्टेशन पर उतरने के बाद हमने बच्चे किडनैप करने वाली ये ओमनी ली और उसके बाद हम लोग सीधा पहुंच गए पारसनाथ मधुबन। तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग हैं पारसनाथ पहाड़ी पर और करीब ज़्यादा नहीं, मुश्किल से 1-1.5 किलोमीटर अंदर आए होंगे। लेकिन क्या सीन है यार, गजब। तो जो भी मेरे भाई लोग मेरा ब्लॉग देख रहे हैं, आइए कभी हमारे झारखंड में। पहले एक बार सीन देखिए आप लोग। हेलो गाइस, तो फाइनली हम लोग अपने डेस्टिनेशन से करीब मुश्किल से 1 किलोमीटर की दूरी पर होंगे। और एक बार आप लोग यहाँ पे सीन देखिए पहले। अगर पीछे आपको दिख रहा होगा तो पीछे ये अभी हम लोग का मेन मंदिर है, पार्श्वनाथ मंदिर, जहाँ पे हम लोग पहुँचेंगे बाद में। पहले अभी हम लोग जा रहे हैं जल मंदिर देखने के लिए। और क्या बोले, अभी फ़िलहाल ज़्यादा बोलने के हालत में तो नहीं है, लेकिन यार एक बार तो आप लोगों को ज़रूर पधारना चाहिए हमारे झारखंड में। और खासकर अगर आप लोग झारखंड आते हैं तो पारसनाथ तो आना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। क्या ब्रो? मौज मस्ती करते हुए डंडे के सहारे हम लोग 10 किलोमीटर की चढ़ाई आराम से चढ़ गए। लेकिन चढ़ने के बाद हमारी हालत इतनी ख़राब हो गई थी, और ख़ासकर मेरी, कि मैं ब्लॉग को मोबाइल से शूट भी नहीं कर पा रहा था। इसीलिए सिर्फ फ़ोटो में वॉइस ओवर कर रहा हूँ। कुछ इस प्रकार के फ़ोटो क्लिक करवाने के बाद हम लोगों का टारगेट था कि हम लोगों को जाना है जल मंदिर। चूँकि 4.5 घंटे की चढ़ाई करने के बाद हमें लग गई थी भूख, और पहाड़ पर चढ़ करके भोजन करना इसका बहुत ही अलग ही एक्सपीरियंस रहता है, जो कि मैंने पर्सनली अनुभव किया। भोजन ग्रहण करने के बाद हम लोग फिर से हल्के फुल्के होने लग गए। जल मंदिर, जो कि अभी फ़िलहाल यहाँ से
3 से 4 किलोमीटर की दूरी पर था। तो हम लोग छोटा सा एक ब्लॉग बना करके सीढ़ियाँ उतरते हुए हम लोग सीधा निकल गए जल मंदिर की ओर। हम लोग हैं अभी फ़िलहाल जल मंदिर में। और दोस्तों आप लोग पहले यहाँ का नज़ारा देखिए, मैं बैक कैमरा से एक नज़ारा आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ। तो गाइस समेत शिखर को विज़िट करने के बाद वहाँ पे इतने सारे मंदिर ही थे कि अगर हम एक एक मंदिर का वीडियो बनाते तो भी बहुत लंबा वीडियो चला जाता। खैर मैंने शॉर्ट में जहाँ तक हो सके आपको अच्छे से दिखाने का प्रयास किया। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आएगी। लेकिन एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप जब कभी भी झारखंड आते हैं तो समेत शिखर को यानी पारसनाथ पहाड़ी को विजिट करना मत भूलिएगा। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। बाय बाय।